गुड मॉर्निंग गाइज। मेरा नाम है जगदीश। आप देख रहे हैं जेडी ब्लॉग। वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। आप सभी का स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल पे। और बहुत दिनों बाद हम मोटो व्लॉग बना रहे हैं। हम जा रहे हैं एच जी हाईवे। तो अभी हमारी नेक्स्ट मंथ पहले एक गोवा की ट्रिप थी। तो वो ट्रिप हमारी बहुत अच्छी रही और उसका अभी एक ही वीडियो बाकी है अपलोड करने का यूट्यूब पे। तो अगर हमारी गोवा की ट्रिप आप देखना चाहते हो तो आप देख सकते हो यूट्यूब चैनल पे। बहुत ही अच्छी ट्रिप रही है और आज से हम अभी मोटो व्लॉग चालू करने वाले हैं। और अभी नेक्स्ट मंथ भी हमारा प्लानिंग है कि तो ये है साबरमती। बहुत ही अच्छी नदी है, बहुत सारा पानी था इसमें। और मौसम बहुत ही बढ़िया है सुबह का। वॉइस क्वालिटी और वीडियो क्वालिटी अभी हमारी बहुत ही अच्छी हो गई है। गोवा के ब्लॉग बहुत ही अच्छे बने हैं। हमने ये हमारे DJI Osmo 4 से बनाया है। तो बहुत ही अच्छी वीडियो क्वालिटी है। ये हम 4K 30 FPS पे शूट कर रहे हैं। तो वीडियो क्वालिटी बहुत ही अच्छी आती है इसमें। और मोबाइल से थोड़ा एडिटिंग में प्रॉब्लम होता है, लेकिन हो जाता है। मैं एक एप्लीकेशन डाउनलोड कर लिया तो अगर आप गोवा का वीडियो देखना चाहते हैं तो हमारे चैनल पर जाके देख सकते हो। और चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करना। और अगर फेसबुक पर देख रहे हो तो फॉलो जरूर करना। और डिस्क्रिप्शन में इंस्टाग्राम भी की लिंक है, वहाँ जाकर भी फॉलो कर सकते हो। तो यहाँ से हम लेंगे अभी शॉर्टकट, जाएंगे HG हाईवे। तो बने रही होगी हमारा रास्ता। और वीडियो अगर पसंद आए तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करना। पठान। तो चलिए आज का ब्लॉग शुरू करते हैं और जाते हैं HG हाईवे की तरफ। ये है शॉर्टकट मेट्रो वाला जो हमारा निकलता है सीधा मक्करबा की तरफ। यहाँ पर गए बहुत पौधे थे, लेकिन ये कुछ यहाँ पे लाइन डाल रहे थे तो सब निकाल दिए। वरना यहाँ पर ये पूरी लाइन में साइड जो पौधे वैसे ही पौधे थे। तो मुझे पता नहीं गाइस वॉइस क्वालिटी कैसी आ रही है। वीडियो क्वालिटी तो अच्छी है, लेकिन वॉइस क्वालिटी का पता नहीं। और आसमान बहुत ही बढ़िया दिख रहा है। बाकी देखते हैं कितने मिनट का वीडियो बनता है। तो ये रास्ता थोड़ा शॉर्टकट है क्योंकि यहाँ पर एक भी सिग्नल नहीं आता है। यहाँ पर कुछ बन रहा है शायद, क्योंकि यहाँ पर बहुत गंदगी होती थी। तो अभी कुछ बना रहे, पता नहीं क्या बनाएंगे। तो आगे जाके आपको देखने को मिलेगा क्या बन रहा है यहाँ। देखो बहुत सारी गंदगी रहती है यहाँ पर। तो ये हालत है अहमदाबाद के रास्ते की। देखो
सुबह के 8 बज रहे हैं और हम जा रहे हैं अपनी ऑफिस। तो सोचा एक छोटा सा अच्छा सा वीडियो बना ले। एक यहाँ अहमदाबाद का एक राइडर ग्रुप था, ये आखिरी मंजिल जा रही है। शायद कोई एक्सपायर हो गया। तो भाई जी अहमदाबाद का एक ग्रुप था राइडर, हम उसमें से एग्जिट हो गए थे, लेकिन वो ग्रुप ज्वाइन करना पड़ेगा क्योंकि उसमें अच्छी अच्छी राइडें होती है। और पूरा अहमदाबाद के राइडर होते हैं। एक हमारा फ्रेंड है वो भी राइड करता है, अच्छी अच्छी राइडें होती है उसमें। तो थोड़े टाइम के बाद हम भी वो ग्रुप ज्वाइन कर लेंगे ताकि हम भी राइड कर सकते हैं, ग्रुप राइड। और बाइक में अभी थोड़ा प्रॉब्लम चल रहा है, तो बारिश की वजह से थोड़ी ख़राब हो गई है। अभी सर्विस में जाएगी तभी रिपेयर होगी। और सुबह सुबह भी ट्रैफिक रहता है थोड़ा अहमदाबाद में। अहमदाबाद में बनती है बड़े बड़े बिल्डिंग है और सुबह का ये ट्रैफिक है अहमदाबाद में कुछ। ये मुक्तरबा वाला रास्ता है। ये बहुत ही अच्छा रास्ता है। अहमदाबाद में सब जगह ऐसे ही रास्ते होने चाहिए। तो अभी हम दिवाली पे सोच रहे हैं कि एक फैमिली टूर हो जाए। तो दिवाली पे आपको शायद एक फैमिली टूर देखने को मिलेगा। तो अगर आप मेरी अच्छी अच्छी वीडियो देखना चाहते हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो, क्योंकि इसमें आपको ट्रैवल एंड व्लॉग, मोटो व्लॉग, मेरी लाइफस्टाइल के ऊपर सब वीडियो देखने को मिल जाएंगे। तो प्लीज़ चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करना। और मुझे पता नहीं कितने मिनट का वीडियो बन गया और कैसा वीडियो बन रहा है। कम से कम 10 से 15 मिनट का वीडियो बनेगा, क्योंकि 15-20 मिनट तो आते रास्ते में मुझे लगते हैं। बस से करीबन 45 मिनट का रास्ता है, तो मैंने वीडियो बीच में से चालू किया है। तो 15-20 मिनट का तो बनेगा और
रुपये में। देखते हैं कितने का बनता है। सुबह मोटो ब्लॉग बनाना बहुत ही अच्छा रहता है क्योंकि ट्रैफिक होता नहीं इतना, और मौसम सुबह का अच्छा होता है, ज़्यादा धूप नहीं होती है, तो वीडियो ऑलरेडी बहुत ही अच्छी आती है। और ऑडियो को तो पता नहीं, जब एडिटिंग करूँगा तो पता चलेगा कैसा ऑडियो क्वालिटी है। ये बहुत ही हमारा सस्ता और अच्छा सेटअप है, मोटो ब्लॉग सेटअप। और इसी वीडियो आप देखना चाहते हो तो वो भी हमारे YouTube चैनल पे है, वहाँ जाके आप देख सकते हो। हेलमेट की सबकी वीडियो है, हेलमेट मैंने लिया था उसकी वीडियो है, बुलेट की वीडियो है, ये एक्शन कैमरे का वीडियो है। सब वीडियो आपको हमारे YouTube चैनल पर देखने को मिलेंगे। तो भाई ये जा रहा है बुलेट, वो नया वाला है, हमने जब लिया था तो ये बाइक हमको मिल जाता है। बहुत ही अच्छा कलर है, शायद सर्विस होके आई है, पूरी ब्लैक है, लेकिन बहुत चेंजिंग हो गए है इसमें। देखो इसमें जो चैन है वो राइट साइड में है मेरी बाइक में, और उसमें लेफ्ट साइड में है, तो वो भी एक दिक्कत वाली बात है।